हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू द चैनल अगेन। इट्स पॉसम पैलेस केटरी। हमारा CFA केटरी है, हम मुंबई में, और हमारी ये ब्लू मून जो सबसे स्मॉलेस्ट कैट है घर की, उसके बारे में हम रिगार्डिंग आज न्यू टॉपिक बताएंगे जो बेसिक एसेंशियल होता है कैट्स के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने आपको इसके आई क्लीनिंग, ईयर क्लीनिंग के बारे में बताया था, तो आज हम इसके बेसिक डेली नेसेसिटी जो रहता है एक पर्शियन लॉन्ग हेयर कैट के लिए वो आप बताएंगे। हम इनके कोमिंग के बारे में आपको बताएंगे। कोमिंग इज अ नेसेसिटी। कोमिंग से एक और जो बेनिफिट होता है, बिकॉज द स्किन गेट ग्रूम सो वेल, सो द ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव्स एंड द हेयर कोड ऑल्सो इम्प्रूव्स, बिकॉज जो शेडिंग के बाल होते हैं वो गिर जाते हैं। एंड समर टाइम चल रहा है तो ऑलरेडी ये डी शेडिंग के मोड में रहते हैं, सो आप कोमिंग करेंगे तो उनके जो डी शेड बाल हैं निकल जाएंगे, सो दे गेट मोर फ्लफियर इन द कमिंग टाइम। सो लेट मी टेल यू अबाउट द डिफरेंट टाइप ऑफ ब्रशेज। आई स्टार्टेड विद द बेसिक ब्रश विच वॉज अवेलेबल ऑन अमेजोन। दिस वॉज वेरी चीप, सो आई गॉट दिस, बट आई पर्सनली डिड नॉट लाइक इट दैट मच बिकॉज बहुत शार्प है इसके टूल्स। सो उसके बाद मैंने ये फ्ली कोम लिया जो हेल्प्स करते हैं इनके फ्लीज निकालने के लिए, जो वेरी यूजफुल टूल होता है। ये आपको एक नेसेसिटी है, जो आप रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। दिट हेल्प्स टू गेट द फ्लीज आउट ऑफ द बॉडी। ओके, सो रिसेंटली मैंने ये कोम मंगाया था, एंडी कंपनी का है, तो ये काफ़ी अच्छा रिव्यू है। इसके जो एंड्स भी है काफ़ी राउंडिंग में है, सो इसके यूज़ के हिसाब से एंड द कंपनी ऑल्सो हैज़ अ वेरी गुड रिव्यू, सो आप ये यूज़ कर सकते हैं। वन ऑफ द बेसिक कोम विच इज़ गुड एंड इट्स स्टील, सो आप इसको वॉश कर सकते हैं, डिसइनफेक्ट कर सकते हैं वॉश करके साबुन से या कोई भी डिटर्जेंट या हैंड वॉश या कोई भी चीज़ से। सो इट वर्क्स वेरी वेल, सो इट्स दिस इज समथिंग वेरी गुड कोम। इट्स अ बिग साइज, आई हैव अ स्मॉलर साइज इन दिस एज वेल। एंड रिसेंटली अ फ्रेंड ऑफ माइन रिकमेंडेड मी, सो आई बॉट दिस ओम्यूका comb which is very good. It's an American company which has come up with the product. You can easily get it on Amazon. So this looks very beautiful, very well designed, and the bristles also very good. So isse hum comb karke aapko batayenge. I've started using this. Another product from the same company which I bought is the de-shedding comb. Okay, de-shedding is very helpful when you have knots in your hair, knots in your cat's hair. So ये काफ़ी useful होता है and very good product. आप de-shedding time में ये काफ़ी use होता है and the products are very well packed. I really love the product. I would give them 5 out of 5 for the product and the packaging also. यहाँ मैंने decombing ये brush use किया हुआ है तो इसका भी review काफ़ी अच्छा है. Again I'll give it 5 out of 5. And as all you all know that there is a show, big cat show coming up in Mumbai. So I hope this would help you to groom your cat and get it to the place in Mumbai. It would be a big event for cats and it would be a competition that would be a major competition. And Mumbai shows are generally very huge and there are a lot of people coming all over India basically to participate in this show, and I'm really excited because mere liye ye mera pehla show hoga. I'll be going there meeting friends. I have lot of friends all across India and lot of breeders I know, so would get a great opportunity. And ye chote chote tips aapko help karenge aapki cat ko groom karne ke liye. And if you're participating in a big event, maybe in your city or if you're coming down in Mumbai, it would be a great event. Okay, so let's start with the basic. I prefer not combing them on the dry hair. I use this Top Cat Chris Christian anti-static styling spray, which is a spray that you need to apply. You can use water spray as well, but I prefer the styling spray, not because to style them, at least it gives some good condition to their. This is something which I use. I start off with this, then after this I just rub them. I'll show you how to do it. Okay, so ये spray है, इसको आप shake कर लीजिए अच्छे से, then आप अपने cat के ऊपर दूर से हल्का हल्का spray कर दीजिए all over their body, so ये evenly spread हो जाए इनके तेल में, इनके body में, जहाँ जहाँ आपको लगता है स्प्रे करके आप इनको इवनली रब कर दीजिए, तो इसके आपके cat को massage भी मिल जाएगा and it is evenly applied all over their hair.
बिकॉज आपको जैसे मैंने पहले भी बताया है इट हेल्प्स टू फॉर द ब्लड सर्कुलेशन इन द स्किन, डेड हेयर्स निकल जाते हैं एंड उनके न्यू कोट के लिए भी अच्छा होता है एंड ग्रूमिंग इज समथिंग वेरी एसेंशियल फॉर लॉन्ग हेयर के. सो हम स्टार्ट करते हैं ये डी शेडिंग कोन के साथ. सो हम इजीली इनको देखे जाएंगे पीछे बैकवर्ड्स स्लोली स्टेडिली. सो आप देखेंगे कितना है एक टाइम पे आ रहा है. इनफैक्ट इसके जो टीथ भी है काफी फार अवे है बट ये काफी डी शेड करता है. तो इट स्लोली आप अपने कैट को ये यूज करते हुए एंड द हैंडल इज ऑल्सो वेल डिजाइन सो इट गोज टू द बॉडी वेरी इजिली. ओके a couple of company which I like, I just recommend you, Tail Nation is a good website where you can buy your products. Super Tail is again one of very friendly, very easy to use and you get most of the product. These are the two websites which I normally use to buy the products. Now you know this product is something which I would recommend everybody to have it. And as you know, the show is coming up, so start grooming your cat and get your cat well groomed. Next video mein aapko shampoos ke bare mein bhi batayenge and which are the best shampoos available in the market, unke bare mein bhi aapko batayenge. Jo mera personal best experience hai, main aapko se wo share kar sakta hu. It all depends upon individual to individual. Kyunki kya hota hai na, har cats के हेयर क्वालिटी डिफरेंट होते हैं. जैसे हम ह्यूमन के भी रहते हैं, आपको कोई शैम्पू अच्छा लगता होगा, मुझे कोई शैम्पू डिफरेंट यूज होता होगा. तो इन कैट्स के भी फर क्वालिटी, स्किन क्वालिटी सबके डिफरेंट होते हैं. सो यू नीड टू लिटिल एनालाइज टू सी विच इज द बेस्ट प्रोडक्ट फॉर योर कैट. आई नो इट्स वेरी टफ टू गेट बट आपको इसमें काफी वेरियंट्स मिल जाते हैं शैम्पूज में. सो आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं जरूर बताऊंगा जो अलग अलग वेरियंट्स है और विच आर माई फेवरेट एज वेल. ओके सो आई कैन जस्ट शेयर इट विद माई फेवरेट एंड so all the best for the Mumbai show and I hope to see you. I'm from Mumbai so I'm all excited for the show. आप मुझे recommend करिए क्या मेरी best cat कौन सी रहेगी. ये blue moon है, ये सबसे smallest cat है. मैं आपको और भी अपने cats दिखाते रहूँगा. तो आप मुझे recommend करिए, आपके comments में आप मुझे बताइए कि कौन सी cat मेरे लिए सबसे best रहेगी जो competition में she'll do well. ओके सो ऑल दी बेस्ट गाइज एंड आपको हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे. जब तक मैं अपने दूसरे कैट्स की भी ग्रूमिंग फिनिश कर लेता हूँ. तो चलिए ऑलराइट बाय बाय.